आपका सवाल है, कौन सा जानवर है जो उल्टा नहीं चल सकता है? आपके ऑप्शंस हैं ए हिरण, बी घोड़ा, सी हाथी, डी कंगारू। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया मेरे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें। आपका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, कंगारू।